स्वागतम। नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं मौसम पूर्वानुमान अगले 24 घंटों के दौरान यानी कि 6 जनवरी को आपके इलाके में बारिश का माहौल क्या रहने वाला है, कैसी बरसात होगी, कहां पर कितनी बारिश होगी, इसी के बारे में आपको चर्चा करेंगे और आपको बताने का प्रयास करेंगे कि आखिर में माहौल इस समय बारिश का क्या बन रहा है। तो सबसे पहले अगर देखा जाए, देखिए इस समय जो कल बारिश हुई है काफ़ी इलाकों में, मतलब कि और आज भी जैसा कि हमने पहले ही बताया था कि बारिश काफ़ी इलाकों में देखी गई है। कल क्या होगा कि बारिश में थोड़ी सी कमी आएगी, कल यानी कि 6 जनवरी को बारिश में थोड़ी सी कमी आएगी। 7 जनवरी से एक और इंटेंस यानी कि पश्चिमी विक्षोभ काफ़ी मजबूत आ रहा है, उसकी वजह से फिर से बारिश बढ़ जाएगी। यानी कि हम कह सकते हैं पूरी तरह से कि उत्तर भारत इस बार एक बार बेमौसम बारिश की चपेट में आ गया है। जो दिसंबर में बारिश नहीं हुई है उसकी भरपाई अब हो रही है। इस बार जो है इसका जो प्रभाव देखने को मिलेगा वो मध्य महाराष्ट्र तक, यानी कि जो मध्य महाराष्ट्र है, जो मध्य महाराष्ट्र का क्षेत्र हो गया, विदर्भ, तेलंगाना, यहाँ तक इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो कृपया अभी से सावधानी बरतें क्योंकि किसी प्रकार का नुकसान ना हो, क्योंकि इस बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि की संभावना भी काफ़ी प्रबल रहती है। काफ़ी ज़्यादा ओले गिर जाते हैं तो इससे फसलों को नुकसान होता है, और बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है तो पानी निकलने की व्यवस्था जरूर से करें, क्योंकि इस बार जानते हैं कि जैसे कि खरीफ का फसल है, गेहूँ रबी का फसल है, गेहूं, चना, मटर, ये सभी जो है फसलें बर्बाद हो सकती हैं इस बारिश के चलते, बेमौसम बारिश के चलते। खासतौर पे पूर्वी उत्तर प्रदेश में 8 तारीख के बाद से बारिश फिर से नज़र आ रही है, तो कृपया अभी से सतर्क रहें, सावधान रहें। चलिए शुरुआत करते हैं, बताते हैं आपको कैसा रहेगा मौसम का हाल। तो आप लोग तो जानकार है ही हैं, इस मैप को देखकर समझ गए होंगे मैप में क्या बता रहा है इसमें और मैप में क्या होने वाला है। देखिए जो हमारा उत्तर भारत का क्षेत्र हो गया, यहाँ पर कुछ थोड़ी सी बारिश में कमी आएगी, लेकिन कल के बाद से बारिश फिर से बढ़ जाएगी। जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख के क्षेत्रों में हल्की से मध्यम, कुछ एक स्थानों पर मध्यम से भारी बौछार संभावित है। हालांकि बहुत भारी बारिश नहीं होगी, लेकिन फिर भी कहीं कहीं पर हल्की से मध्यम के साथ साथ 1-2 स्थानों पर तेज़ बारिश देखने को मिल सकती है। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रों में भी यहाँ पर भी हल्की से मध्यम, कुछ एक स्थानों पर मध्यम से भारी बारिश और भारी बर्फबारी संभावित है। बहुत भारी बारिश या बहुत भारी बर्फबारी नहीं होगी, लेकिन फिर भी बारिश देखने को जरूर से मिलेगी। उसके बाद अगर बात करते हैं तो इसमें अगर देखा जाए तो पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कल कुछ राहत मिलेगी, लेकिन बारिश होती रहेगी। जैसे पंजाब, हरियाणा, दिल्ली का पश्चिमी उत्तर प्रदेश का क्षेत्र हो गया, यहाँ पर काफ़ी अच्छी आज बारिश हो रही है। कई इलाकों में काफ़ी ठीक ठाक बादल छाए हुए हैं, काफ़ी घने बादल हैं, काफ़ी ज़्यादा बारिश भी हो रही है। तो ये बारिश का सिलसिला चलता रहेगा, लेकिन आज के मुताबिक कल कुछ थोड़ी सी बारिश में कमी आएगी और परसों फिर से एक बार बारिश बढ़ जाएगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि 9 तारीख तक, आज से 6 तारीख से लेकर के 9 तारीख के बीच में काफ़ी ठीक ठाक बारिश यहाँ पर इन सभी क्षेत्रों में नज़र आ रही है। कई इलाकों में तो मूसलाधार बारिश होने की संभावना है, जिससे जनजीवन प्रभावित हो सकता है। इसकी पूरी प्रोबेबिलिटी बनती नज़र आ रही है, तो कृपया अभी से सावधान रहें और सतर्क रहें। बाकी बात करते हैं पूर्वी उत्तर प्रदेश का, तो अभी फिलहाल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बारिश होगी। देखिए पूर्वी जो उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है, ईस्ट उत्तर प्रदेश, यहाँ पर अभी बारिश में कमी बनी रहेगी। अभी फिलहाल बारिश नहीं होगी, लेकिन 8 तारीख के बाद से यहाँ पर भी मध्यम से भारी बरसात देखने को मिल सकती है। कृपया अभी से सावधानी बरतें। चलते हैं आगे तरफ, बिहार की तरफ। तो बिहार में भी बारिश होने की संभावना काफ़ी नज़र आ रही है, लेकिन 8 तारीख के बाद उसके पहले कोहरा देखने को मिलेगा और बारिश देखने को फिलहाल यहाँ पर नहीं मिलेगी। कोहरा देखने को जरूर से मिल सकता है। उसके बाद असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा के साथ साथ कई इलाकों में ऊपर पश्चिम बंगाल, सिक्किम में भी हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिलेगी, लेकिन अभी नहीं, 2 दिन बाद फिलहाल मौसम शुष्क रहेगा। झारखंड, पश्चिम बंगाल में भी बारिश देखने को मिलेगी 8 तारीख के बाद से। छत्तीसगढ़, उड़ीसा के क्षेत्रों में भी बारिश देखने को मिलेगी। कई इलाकों में मध्यम से तेज़ बारिश की संभावना नज़र आ रही है, लेकिन 8 तारीख के बाद उसके पहले कल यहाँ पर कुछ स्थानों पर कोहरा, कुछ स्थानों पर मध्यम से तेज़ जो है बादल, जैसे कि शीतलहर जैसी स्थिति बन सकती है। कुछ एक इलाकों में हल्की बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकती है, लेकिन फिलहाल इसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम नज़र आ रही है। चलते हैं एमपी यानी कि मध्य प्रदेश की तरफ। तो मध्य प्रदेश का भी क्षेत्र जो होगा ये भी काफ़ी प्रभावित होने वाला है। कई इलाकों में काफ़ी व्यापक बारिश होने वाली है। कल से यहाँ पर कुछ इलाकों में मौसम बदलेगा, हालांकि 8 तारीख के आसपास से यहाँ पर बारिश काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। पूर्वी और पश्चिमी मध्य प्रदेश के सभी क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में काफ़ी अच्छी रेनफॉल यानी कि बारिश देखने को मिल सकती है। कृपया अभी से जो यहाँ पर लोगों को सतर्क रहने की काफ़ी ज़रूरत है, जैसे किसी प्रकार का हताहत होने का खबर न आए।
बाकी चलते हैं राजस्थान की तरफ। तो राजस्थान में जो पूर्वी राजस्थान है, उत्तरी राजस्थान है, इसमें आज बारिश हो रही है। पश्चिमी राजस्थान में भी आज बारिश हुई है, लेकिन कल पश्चिमी राजस्थान में बारिश हल्की हो जाएगी, कहीं कहीं पर छिटपुट हो जाएगी, कहीं पर होगी, कहीं पर नहीं होगी। लेकिन कल के बाद परसों यानी कि 7 जनवरी को फिर से बारिश बढ़ जाएगी। कुछ इलाकों में मध्यम से भारी, कहीं कहीं पर मूसलाधार बारिश की संभावना यहाँ पर नजर आ रही है। कुछ इलाकों में काफ़ी ठीक ठाक बारिश हो सकती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि मोटे तौर पर कि जो उत्तर भारत का क्षेत्र होगा, उत्तर भारत में जो भी क्षेत्र होंगे यहाँ पर बारिश देखने को मिलने वाली है। इसमें अगर देखा जाए बाकी गुजरात सौराष्ट्र का क्षेत्र है, यहाँ पर भी बारिश होने की संभावना नजर आ रही है। कई इलाकों में काफ़ी ठीक ठाक बारिश नजर आ रही है, कुछ इलाकों में तेज बारिश भी देखने को मिल सकती है। बाकी मध्य महाराष्ट्र, विदर्भ, तेलंगाना, रायलसीमा में भी फिलहाल कल के बाद से बारिश नजर आएगी, हल्की से मध्यम कहीं कहीं पर। और विदर्भ के क्षेत्र में, तेलंगाना में इंटेंसिटी थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है। तटीय आंध्र प्रदेश का क्षेत्र जो हो गया, यहाँ पर भी बारिश में काफ़ी कमी रहेगी, बहुत ज़्यादा बारिश यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन फिर भी कुछ न कुछ इलाकों में कहीं कहीं पर बारिश हल्की फुल्की देखने को मिलती रहेगी। बाकी अगर बात की जाए तो जैसे कि कर्नाटका हो गया, केरला हो गया, तमिलनाडु, तटीय आंध्र प्रदेश का क्षेत्र हो गया, यहाँ पर फिलहाल मौसम में वो ज़्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। इसमें अगर देखा जाए तो तेलंगाना का जो क्षेत्र होगा, रायलसीमा का जो क्षेत्र होगा, यहाँ पर कुछ एक जगहों पर हल्की से मध्यम दर्जे की जो बरसात की संभावना रहेगी। हालांकि बहुत भारी बारिश की संभावना फिलहाल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो इसका प्रभाव देखने को पश्चिमी विक्षोभ का नहीं मिलता है। उत्तर और मध्य भारत में इसका प्रभाव रहता है पश्चिमी विक्षोभों का, इसी वजह से यहाँ पर बारिश देखने को ज़्यादा नहीं मिलती है और इसी तरह का यहाँ पर माहौल बना रहेगा। यानी कि देश में कई इलाकों में काफ़ी अच्छी बारिश की संभावना नजर आ रही है, कई इलाकों में काफ़ी मूसलाधार बारिश भी देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। चलिए मिलते हैं अगले बुलेटिन में, तब तक के लिए धन्यवाद।